सो हे गाइस, कैसे आप सभी लोग। वेलकम बैक टू माय यूट्यूब चैनल। सो गाइस, आज की इस वीडियो में मैं आपको एक बढ़िया सा पीसी वर्ड बताऊंगा गाइस, जिसमें कि आप जो कि आराम से 1080p लेवल पे गेमिंग एंड गाइस वीडियो एडिटिंग कर पाएंगे। आप जो कि इस वाले पीसी पे अप टू 2K लेवल तक की वीडियो एडिटिंग कर पाएंगे गाइस। एंड गाइस गेमिंग आप जो कि आराम से GTA 5 से गेम को 1080p लेवल पे अच्छी खासी FPS पे आप जो कि प्ले कर पाएंगे। तो यार वीडियो को आप जो कि एंड तक देखते रहिए। चैनल पे नए हो तो यार चैनल को जो कि सब्सक्राइब कर लीजिए। वीडियो अगर आपको पसंद आती हो तो यार वीडियो को लाइक करे बगैर मत जाना। इंस्टाग्राम पे अभी तक आपने फॉलो नहीं किया तो इंस्टाग्राम पे फॉलो कर लीजिए। उसकी भी लिंक आपको जो कि डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगी। सो हे गाइस, दिस इज Glenn, you are watching Tech Admire. Without wasting any more time, let's get started. चलिए गाइस, बात करते हैं कंपोनेंट्स के बारे में। शुरुआत करते हैं प्रोसेसर से। प्रोसेसर में गाइस हमने जो कि इस वाले पीसी में इंटेल की तरफ से Core i3 12100F यहाँ पे जो कि है प्रोसेसर का यूज किया है। ना इस वाले प्रोसेसर में आपको जो कि 4 कोर एंड 8 थ्रेड्स देखने को मिल जाते हैं। 4.30 गीगाहर्ट्ज तक की इसकी जो कि आपको बूस्ट क्लॉक फ्रीक्वेंसी देखने को मिल जाती है। इस वाले प्रोसेसर में आपको जो कि 12 MB की कैश मेमोरी एंड गाइस ये वाला प्रोसेसर 3200 मेगाहर्ट्ज की रैम को सपोर्ट करता है DDR4 वाली एंड गाइस 4800 मेगाहर्ट्ज की रैम को सपोर्ट करता है DDR5 वाली। यानी कि दोनों ही यहाँ पे आपको जो कि DDR4 एंड DDR5 रैम्स का यहाँ पे आपको जो कि सपोर्ट देखने को मिलता है इस वाले प्रोसेसर के साथ। एंड गाइस इसमें आपको जो कि 65 वाट की TDP देखने को मिल जाती है। LGA 1700 सॉकेट पे बेस्ड यहाँ पे आपको जो कि ये वाला इंटेल का यहाँ पे 12th जनरेशन अल्ट्रा लेग का यहाँ पे आपको जो कि प्रोसेसर देखने को मिल जाता है। एंड गाइस 3 इयर्स की वारंटी के साथ आपको जो कि प्रोसेसर देखने को मिलता है। बढ़िया यहाँ पे आपको जो प्रोसेसर देखने को मिलता है गाइस। 10,970 रुपीज में अमेजोन पे आपको ये जो कि प्रोसेसर अवेलेबल देखने को मिल जाएगा। साथ ही में अगर आप इसको MD कंप्यूटर से परचेज करते हो तो यार 9,099 रुपीज में आपको ये जो कि प्रोसेसर देखने को मिल जाएगा। तो वही लिंक आपको जो कि डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगी, वहां से जाके आप जो कि इस वाले प्रोसेसर को परचेज कर सकते हैं। तो बस बात आती है मदरबोर्ड की। तो यार मदरबोर्ड में आप जो कि Asus की तरफ से प्राइम H610ME D4 यहाँ पे जो कि मदरबोर्ड का यूज कर सकते हैं। नवाज वाला मदरबोर्ड जो कि यहाँ पे इंटेल के 12th जनरेशन के प्रोसेसर्स को यहाँ पे सपोर्ट करता है। अंग्रेजी वाला जो कि आपको 1700 सॉकेट वाला ही आपको मदरबोर्ड देखने को मिलता है। इसमें आपको जो कि 2 रैम स्लॉट्स देखने को मिल जाते हैं जो कि यार अब जो 3200 मेगाहर्ट्ज की रैम को सपोर्ट करते हैं। अंगज यहाँ पे आपको जो कि इस वाले मदरबोर्ड में Gen 3 के यहाँ पे आपको जो कि 2 M.2 SSD के स्लॉट्स देखने को मिल जाते हैं, जो कि यार बहुत ही बढ़िया बात है। अंगज साथ ही में इसमें आपको जो कि RGB हेडर में देखने को मिल जाता है। VGA पोर्ट, HDMI पोर्ट वगैरह सब कुछ इस वाले मदरबोर्ड में आपको जो देखने को मिलते हैं। साथ ही में सारे ऑडियो जैक्स एंड यहाँ पे USB पोर्ट्स भी देखने को मिल जाते हैं। डिसेंट लेवल का इसमें आपको देखिए VRAM सेक्शन भी देखने को मिल जाता है, जो कि यार हमारे बिल्ड को देखिए यहाँ पे झेल लेगा। एंड गाइस प्राइस के बारे में बात करूं तो ये वाला मदरबोर्ड आपको जो कि अमेजोन पे 7,980 रुपीज में देखने को मिलेगा। MD कंप्यूटर्स पे आपको जो कि 7,600 रुपीज में देखने को मिल जाएगा। तो भाई दोनों ही लिंक मैं आपको जो कि प्रोवाइड कर दूंगा, आप जो कि डिस्क्रिप्शन से इस वाले जो कि मदरबोर्ड को भी परचेज कर सकते हैं। चलिए गाइस बात आती है रैम की। तो यार रैम में आप जो कि एल्डेडा की तरफ से XPG GAMX G30 यहाँ पे जो कि आप DDR4 8GB 3200 मेगाहर्ट्ज की सिंगल रैम मॉड्यूल का, नहीं तो यार आप जो कि यहाँ पे 16GB रैम का भी यूज कर सकते हैं। दो यहाँ पे रैम मॉड्यूल का यूज करके। तो वही आप पे डिपेंड करता है, आपकी रिक्वायरमेंट पे डिपेंड करता है कि यार आपको कितनी रैम चाहिए। बाकी तो यार प्राइस के बारे में बात करूँ तो 2,775 रुपीज में आपको जो कि अमेजोन पे ये वाली रैम अवेलेबल देखने को मिल जाएगी। तो यार जरूर से आप जो कि इस वाले रैम को भी चेकआउट कर सकते हैं। और बस आती है स्टोरेज। तो यार स्टोरेज में मैं आपको जो कि सिंपली से यहाँ पे SSD रिकमेंड करूंगा। तो भाई अगर आपको जो कि काम SSD से नहीं चलता है, आपको जो कि ज्यादा स्टोरेज की रिक्वायरमेंट है, तो यार भाई यहाँ पे आप जो कि SSD के साथ एक हार्ड डिस्क भी पेयर कर सकते हैं। SSD में आप जो कि क्रूशल की तरफ से P2 M.2 SSD का यूज कर सकते हैं। ये वाली जो कि आपको 250GB की यहाँ पे SSD देखने को मिल जाती है गाइस। 2400 Mbps की रीड स्पीड, 1700 Mbps की इसमें आपको जो कि राइट स्पीड देखने को मिल जाती है। 5 इयर्स की वारंटी के साथ आती है। एंड गाइस अगर आप यहाँ पे चाहते हैं कि यार आपका पीसी यहाँ पे जल्दी से बूट हो जाए, तो भाई आप जो कि SSD का यूज करना, उसमें आपके OS को इंस्टॉल करना एक हार्ड डिस्क यहाँ पे जो कि अभी के टाइम में अफोर्ड कर सकते हैं। तो यार आप जो कि एक हार्ड डिस्क और एक SSD दोनों ही पेयर करके यहाँ पे जो कि पीसी बिल्ड करना। बाकी तो ये वाली SSD 2,680 रुपीज में आपको जो कि देखने को मिल जाएगी। एंड हार्ड डिस्क आपको जो कि यहाँ पे 3,399 रुपीज में देखने को मिलेगा। हालांकि मैंने यहाँ पे जो कि इस वाले बिल में हार्ड डिस्क को इंक्लूड नहीं किया है।
ऐसे ही जनरल में मैं आपको जो कि यहाँ पे बता रहा हूँ कि यार हार्ड डिस्क की प्राइस इतनी चल रही है, तो भाई आप पे डिपेंड करता है, आपके रिक्वायरमेंट पे डिपेंड करता है कि यार आपको जो कि कितनी यहाँ पे स्टोरेज चाहिए। ना बस बात आती है ग्राफिक कार्ड की। यार ग्राफिक कार्ड में आप जो कि एनवीडिया की तरफ से क्वाड्रो T400 यहाँ पे जो कि ग्राफिक कार्ड का यूज कर सकते हैं। नवाज इस वाले ग्राफिक कार्ड में आपको जो कि 2 GB की VRAM एंड GDDR6 वाला यहाँ पे आपको जो कि ग्राफिक कार्ड देखने को मिल जाता है। 384 पूरा कोर्स इसमें आपको जो देखने को मिल जाते हैं। अंदर ये वाला ग्राफिक कार्ड जो कि यहाँ पे 64 बिट इंटरफेस के साथ आता है। PCI Express 3.0 का वाला जो कि यहाँ पे ग्राफिक कार्ड सपोर्ट करता है। इसमें आपको जो 3 HDMI पोर्ट्स देखने को मिल जाते हैं। तो भाई अगर आपको जो यहाँ पे मल्टीपल मॉनिटर्स कनेक्ट करने हैं आपके पीसी के साथ, तो यार कोई भी यहाँ पे दिक्कत वाली बात नहीं होगी। एंड गाइस फिलहाल के लिए ये वाला ग्राफिक कार्ड आपको जो कि अमेज़न पे अनअवेलेबल देखने को मिल रहा है। एंड गाइस AMD कंप्यूटर्स पे भी इसका जो कि ऑलमोस्ट स्टॉक आउट ऑफ स्टॉक हो चुका है गाइस। तो भाई जब भी स्टॉक में होगा आप जो कि इसको परचेस कर सकते हैं। 9150 रुपीज में आपको जो कि AMD कंप्यूटर्स पे देखने को मिल रहा है, बट यार करंटली आउट ऑफ स्टॉक है। तो भाई देख के परचेस करना। ऑफलाइन मार्केट में भी थोड़ा यहाँ पे जो कि आप घूम के आना, आपके हो सकता है कि यार ऑफलाइन मार्केट में आपको जो कि ग्राफिक कार्ड देखने को मिल जाए। बात होती है गाइस पावर सप्लाई यूनिट की, जो कि यार हमारे टोटल बिल्ड को यहाँ पे पावर सप्लाई करेगा। तो भाई हमने जो कि यहाँ पे एंटेक की तरफ से एटम V550W यहाँ पे जो कि पावर सप्लाई का यूज किया है। नवाज वाला पावर सप्लाई यहाँ पे जो कि 550 वाट का आता है, नॉन मॉडुलर यहाँ पे आपको जो कि पावर सप्लाई देखने को मिल जाता है गाइस। डिसेंट केबल क्वालिटी के साथ आता है। 120 mm की इसमें आपको जो कि फैन देखने को मिल जाता है। 2 इयर्स की वारंटी के साथ आता है गाइस। एंड गाइस इस वाले पावर सप्लाई को मैं इसलिए रेकमेंड कर रहा हूँ कि यार ये वाला जो कि आपको बजट में 550 वाट वाला यहाँ पे पावर सप्लाई देखने को मिल रहा है। हालांकि एक डिसएडवांटेज ये है कि यार इस वाले पावर सप्लाई के साथ आपको कोई भी यहाँ पे सर्टिफिकेशन देखने को नहीं मिलती 80+ ब्रोंज या सिल्वर की। तो भाई ये है कि इसकी आपको जो एडवांटेज देखने को मिल जाता है पावर सप्लाई की। अगर बाकी 2350 रुपीज में फुली वर्थ इट वाला जो कि पावर सप्लाई है। अगर आप इन फ्यूचर जो कि इस वाले पीसी में ग्राफिक कार्ड भी अपग्रेड करते हैं तो यार अप टू 1660 सुपर, तो भाई आपको जो किया है पावर सप्लाई को चेंज करने की जरूरत नहीं पड़ेगी। तो भाई पावर सप्लाई की भी लिंक आपको जो कि डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगी। तो भाई आप जो कि पावर सप्लाई को भी यहाँ पे चेकआउट कर सकते हैं। अगर चलिए अब बात करते हैं कैबिनेट के बारे में। तो यार कैबिनेट में आप जो कि एंटी स्पोर्ट्स की तरफ से ICE 300 L1MT यहाँ पे जो कि मिड टावर गेमिंग कैबिनेट का यहाँ पे जो कि यूज कर सकते हैं। नॉइज मैं आपको एक बात बताना चाहूंगा कि यार जितना भी महंगा आप लोग यहाँ पे जो कि पीसी बिल्ड कर ले, अगर आपके कैबिनेट में यहाँ पे जो कि अच्छी खासी एयर फ्लो मेंटेन नहीं हो पा रहे तो यार आपके जो कि जितने भी महंगे यहाँ पे कंपोनेंट्स हो वो भाई किसी भी काम के नहीं रहेंगे। तो भाई कैबिनेट को आप जो कि यहाँ पे सोच समझ के यहाँ पे परचेस करना, एक अच्छी खासी एयर फ्लो वाली आप जो कि कैबिनेट के साथ जाना। आप जो कि कैबिनेट के लिए यहाँ पे 3000 to 3500 तक का यहाँ पे आप जो कि बजट डिसाइड करके रख सकते हैं। अंगस 3500 रुपीज में आपको जो कि एक बढ़िया सी कैबिनेट देखने को मिल जाएगी। अंगस ये वाली आपकी कैबिनेट जो कि यहाँ पे ATX माइक्रोटेक्स ITX जो कि सारे मदरबोर्ड्स को यहाँ पे जो कि सपोर्ट करती है। प्री इंस्टॉल RGB फैन 120 mm वाले फ्रंट में देखने को मिल जाते हैं। अंगस एक रियर में 120 mm वाला RGB फैन आपको जो कि प्री इंस्टॉल देखने को मिलता है, जो कि यार बहुत ही बढ़िया बात है। अंगस फ्रंट में आपको जो कि मैश टाइप का डिजाइन भी देखने को मिल जाता है। अगर एयर फ्लो का इसमें आपको जो कि अच्छा खासा यहाँ पे सिस्टम देखने को मिल जाता है गाइस। PHC श्रोड एंगल्स टेम्पर्ड ग्लास के साथ आपको जो कि कैबिनेट देखने को मिल जाता है। बढ़िया की एक्स्ट्रा फैंस एंड रेडिएटर्स वगैरह सब कुछ यहाँ पे जो कि इंस्टॉल कर सकते हैं। कोई भी यहाँ पे आपको दिक्कत वाली बात नहीं होगी। प्राइस की बात करूँ तो 3835 रुपीज में आपको जो कि कैबिनेट देखने को मिल जाएगी। ऑफलाइन मार्केट में और भी सस्ती देखने को मिल जाएगी, और भी अदर यहाँ पे जो कि कंप्यूटर स्टोर्स के वेबसाइट पे आपको जो कि और भी अमेज़न से सस्ती देखने को मिल जाएगी। तो भाई आप जो कि जरूर से यहाँ पे थोड़ा बहुत एक्सप्लोर करके कैबिनेट आएंगे सारे कंप्यूटर्स को आप जो कि जरूर से परचेस कर सकते हैं। सो गाइस ये कुछ था हमारा पीसी बिल्ड गाइस। अंदर सारे कंपोनेंट्स की लिंक आपको जो कि डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगी। तो भाई डिस्क्रिप्शन से परचेस करने से चैनल को भी थोड़ा बहुत यहाँ पे सपोर्ट देखने को मिलेगा। तो यार जरूर से यार नीचे दी गई हुई लिंक से ही आप जो कि यहाँ पे कंपोनेंट्स को परचेस करना। बाकी तो टोटल बिल्ड के प्राइस पर हम बात करूँ तो अगर आप यहाँ पे जो कि सारे कंपोनेंट्स को अमेज़न से परचेस करते हैं सिवाय ग्राफिक कार्ड के, आपका जो कि यहाँ पे पीसी 39,740 रुपीज में जो कि कम्प्लीटली बिल्ड हो जाएगा। अगर आप यहाँ पे जो कि CPU और मदरबोर्ड को AMD कंप्यूटर से परचेस करते हैं, ग्राफिक कार्ड को अगर आप जो कि AMD कंप्यूटर से ऑफलाइन स्टोर से अगर आप यहाँ पे जो कि परचेस करते हैं तो यार आपका पीसी यहाँ पे जो कि 37,500 रुपीज में कम्प्लीटली बिल्ड हो जाएगा गाइस।
एंड गाइस ये वाला पीसी यहाँ पे आपको जो कि तगड़ी लेवल की परफॉर्मेंस निकाल के देगा गाइस, नो डाउट। आप जो कि इस वाले पीसी को बिल्ड करके यहाँ पे फुल्ली सेटिस्फाइड रहेंगे। एंड गाइस होप करता हूँ आपको वीडियो पसंद आएगी। अगर आपको वीडियो पसंद है तो वीडियो को लाइक करना, चैनल पे नए हो तो आप चैनल को जो कि जरूर से सब्सक्राइब करके ना गाइस। जिस भी टॉपिक पे अगर आपको वीडियो चाहिए उस टॉपिक को आप जो कि नीचे कमेंट बॉक्स में कमेंट करके मुझसे वीडियो यहाँ पे बना सकते हैं। एंड गाइस मुझको जो कि कंटेंट बनाने के लिए यहाँ पे आइडिया भी दे सकते हैं। साथ में इंस्टाग्राम पे आप जो कि यहाँ पे 1-on-1 मेरे साथ बातचीत कर सकते हैं। आपके पीसी के लिए आप जो कि सजेशन वगैरह ले सकते हैं। तो भाई इंस्टाग्राम की भी लिंक आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगी। तो भाई जरूर से इंस्टाग्राम पे फॉलो कर लेना, वहां पे मैं बहुत जल्द बढ़िया बढ़िया कंटेंट डालने वाला हूँ। तो इस वीडियो में इतना रखते हैं गाइस, मिलता हूँ उसकी नेक्स्ट वीडियो में। टेक केयर, गुड बाय।